और मैं गल कहनी चाहुंदा कि अज हरसिमरत कौर बादल जी अज सियासत करन दी लोड़ नहीं अज क्योंकि पंजाब दा देश दा अन्नदाता जिहड़ा है अज जिहड़ा उह सड़कां दे उपर उतरिया होया क्योंकि नरेंद्र मोदी एक हंकारिया होया जिहड़ा एक प्रधानमंत्री है जिन्हें अकाली दल नूं वोट पाई उह वी उस ट्राली च आ रिहा है जिन्हें आम आदमी नूं पाई उह वी उस ट्राली च आ रिहा है जिन्हें कांग्रेस नूं पाई उह वी उस ट्राली च आ रिहा है जिन्हें बीजेपी नूं पाई उह वी उस ट्राली च आ रिहा है और मैं कहना चाहुंदा कि मोदी साहब अंत ना लो और मोदी साहब लोकां दी कहावत सच हो चलीए रब जदों मारदा है वह बंदे नूं लत नहीं मारदा बंदे दी मत मारदा है। रजाइयां कितें डा के बैठे हो अज फुटपाथ ते भावें पंजाब दे विच MLA या MP सारे इत्थे बैठे ने आ सड़कां ते आना पै रहा क्योंकि किसान भी सड़कां ते आ। सीधा सवाल रहेगा कैप्टन साहब दे बारे हरसिमरत कौर बादल भी कह चुके ने और जिहड़ी है BJP आगू भी कह रहे ने कि जद इस कानून दे बारे चर्चावां हो रही सी गलबात हो रही सी उस मीटिंग दे विच कैप्टन साहब मौजूद सीगे जब उन्होंने पहले पता सीगा तो उदो उदो पंजाब नूं जिहड़ा हैगा इस बारे सुचेत क्यों नहीं किया गया अज जद दिखिया कि नहीं जी इहदे नाल तां साडी राजनीति चमक सकदी है कि जिहड़ी झूठां दी पटारी है जिहदा नां हरसिमरत कौर बादल आ और कैप्टन साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दस्या कि ना तो मैं उस मीटिंग दे विच हाजिर सी और बकायदा उन्होंने चिट्ठी भी दिखाई और उन्होंने ये भी दस्या कि सानू उस मीटिंग दे विच बुलाया भी नहीं गया और मैं गल कहनी चाहुंदा कि अज हरसिमरत कौर बादल जी अज सियासत करन दी लोड़ नहीं अज क्योंकि पंजाब दा देश दा अन्नदाता जिहड़ा है अज जिहड़ा उह सड़कां दे उपर उतरिया होया और मैं गल कहना कि अज जे एडी गल आ ते जिवें साडे पंजाब दे जां बाकी जिहड़े स्टेटां दे जिहड़े MP साहिबान आ जिहड़े मंग करदे पए ने जिवें पंजाब दे MLA चाहे किसे भी पार्टी नाल संबंध रखदे सी चाहे कांग्रेस नाल सी चाहे अकाली दल नाल सी चाहे आप नाल सी ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੋਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਸੈਸ਼ਨ ਬੁਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿੱਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰੱਦ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਮਤਾ ਪਾਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬਿੱਲਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇਗੇ ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਇਹ ਗਵਰਨਰ ਹਾਊਸ ਤੱਕ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਔਰ ਆਪ ਵਾਲੇ ਗਏ ਪਰ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਦੋਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਸਹੀ ਰੋਲ ਨਹੀਂ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੀ ਔਰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮਤਾ ਪਾਸ ਕਰਤਾ ਤੁਸੀਂ ਮਤੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਲੋਜ਼ ਵੀ ਤੇ ਪਾਤਾ ਨਾ ਜੇ ਕਿਸਾਨ ਸਹਿਮਤ ਹੈ ਜਾਂ ਸਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਤਲਬ ਜੇ ਕਿਸਾਨ ਮੰਨ ਗਿਆ ਜਦ ਉਹਦੀ ਵਾੜੀ ਗਈ ਕਿ ਭਈ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵੇਖੇ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਜੇ ਉਹ ਸਹਿਮਤ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਤਾਂ MSP ਦੀ ਆਧਾਰ ਕੋਈ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਤਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਸਾਰੇ MLA ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ MLA ਬਾਅਦ 'ਚਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਔਰ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਉਂਕਿ 80% ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ 5 acres ਤੋਂ ਘੱਟ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਅੱਜ ਉਹ ਕਿਸਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤਬਾਹੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਆ ਅੱਜ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦਿਸਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਾਡੇ 80-80 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅੱਜ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਦਾ ਵੇਲਾ ਸੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੁਖਬੀਰ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਿੱਲ ਆ ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦੀ ਕੁਰਸੀ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਅੱਜ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਅੱਜ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨ ਆ ਅੱਜ ਜਿਹਨੇ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਦੀ ਕੌਲ ਕੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀਗੀ ਅੱਜ ਮੋਦੀ ਅਤੇ ਬਾਦਲ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜਨਮਦਿਨ ਖੇਡ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਾ ਕਿ ਅੱਜ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਆ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਉਹ ਥੱਲੇ ਆਪਦੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਈਵਾਲ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਉਹਨੂੰ ਖੁਦ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜਨਮਦਿਨ ਦੀ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਭਾਰਤ ਬੰਦ ਆ ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਤਸਵੀਰ ਆ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਦੋ ਮੂੰਹਾਂ ਸੱਪ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਂ ਇਹ ਵਿਖਾਉਣ ਨੂੰ ਕੁਛ ਹਾਥੀ ਗੱਲ ਆ ਹਾਥੀ ਦੇ ਦੰਦ ਖਾਣ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵਿਖਾਉਣ ਨੂੰ ਹੋਰ ਔਰ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡਾ ਮੀਡੀਆ ਹੀ ਕਵਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਦੀ ਸਾਰੀ ਦਿੱਲੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਨਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਉਵੇਂ ਨਾ ਉਵੇਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਰੀ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਉਵੇਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀਆਂ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮੈਂ 5 ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਈਵਨ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਹੁਣੇ ਮੈਂ ਕਵਰ ਕਰਕੇ ITA ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਧਰਨਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਤਾਂ CM ਨੂੰ ਵੀ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕਰ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਕਿ ਆਹ ਜਿੰਨੀ ਪੁਲਿਸ ਖੜੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਬੰਦ ਕਰਦੇ ਅੱਜ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਲੋਕ ਵਿਖਾਵਾ ਨਾ ਕਰੋ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਕਰਕੇ ਆਏ ਕੱਲ੍ਹ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਗਏ
कल बॉर्डर ते गए, बॉर्डर ते जाके कहिंदे जी मैं मुख्यमंत्री नहीं किसान दा पुत्तर हां, ते किसानां कोल तां गए ही नहीं, आपदे ही वर्करां कोल गए, आपदे ही लंगर ते गए, उत्थों गेड़ा कढ के आ गए और 10 तों 11 मिंट उत्थे रुके। तुसीं मैनूं दसो सारी सारी दिहाड़ी बैठे, जे केजरीवाल अकाली दल बादल वाले चाहे किसी भी पार्टी का मैं कहना MLA MP आ, जे वाकई किसानां दा दर्द आ, वाकई किसान दे पुत्तर हो, वाकई ये मैं गल मनदे हो कि उस अन्नदाते दे करके असीं रात नूं सुख दी नींद सौंदे आ, अरी असीं भर पेट खाणा खा के असीं आपदी नींद पूरी करदे आ, ते अज तुहानूं इन्हां सड़कां ते आण के बैठना पऊगा, अज दबा बनाना पऊगा नरेंद्र मोदी ते, क्योंकि नरेंद्र मोदी एक हंकारिया होया जिहड़ा एक प्रधानमंत्री है और लोग जिहड़े ने लोगों अगे मोदी सरकार नूं झुकना पवेगा। किसान आगुआ नूं किसानां नूं कि तुसीं जाओ, लगातार पंजाब दे विच पुलिस भी सपोर्ट कर रही है, कांग्रेस आगू भी जिहड़ा है उन्हां दे भी ड्यूटियां लगाई गई हैगियां कि तुसीं जाओ धरने ते जाके जिहड़ा हैगा उत्थे बैठो, कि वाकई इहदे विचों राजनीतिक लाहा लैण दी कोशिश तां नहीं कर रही कांग्रेस? गल इह आ कि साडी सरकार आ, असी MLA हाँ, ठीक है, इलैक्शन अजे पता नहीं कदों आना है तो कदों नहीं आना, क्योंकि जो मोदी जी कर रहे हैं पता नहीं इलैक्शन कराने या नहीं कराने गे। मैं तो इको गल कहना, सियासत तो उपर उठो, अज उस ट्राली दे विच जिन्हें अकाली दल नूं वोट पाई वह भी उस ट्राली चा रहा है, जिमें जिन्हें आम आदमी नूं पाई वह भी उस ट्राली चा रहा है, जिन्हें कांग्रेस नूं पाई वह भी उस ट्राली चा रहा है, जिन्हें BJP नूं पाई वह भी उस ट्राली चा रहा है। और अज वेखो, अज वो जिहड़ा गुरु नानक साहब दा जिहड़ा सीगा कि सारे धर्म एक ने, ठीक है, उन्हें वंडियां किन्ने पाईआं नरेंद्र मोदी अरगिआं ने, इत्थे मुसलमान लड़ाते, इत्थे हिंदू लड़ाते, इत्थे सिख लड़ाते, अज एक जुड़ता जिहड़ी आ कि उह सारिआं ने दिखाई आ, एक प्लेटफार्म ते सारे देश दा किसान जिहड़ा इकट्ठा होया है, पर उह ही नरेंद्र मोदी है जिहड़ा पंजाब नूं कहिंदा है कि पंजाब लीड कर रिहा है, ये पंजाब दा धरना है, जिहड़ा किसान सवेरे 4 बजे उठ के मोढे ते हल रख के खेतों दे विच जांदा है, खेतों च कम करदा है, अज उसे नूं ही जिहड़ा कि यह नरेंद्र मोदी कहिंदा कि ये अतवादी आ, ये अतवाद जिहड़ा लैके आउणगे। और मैं कहना चाहुंदा कि मोदी साहब अंत ना लओ, अंत ना लो, और मोदी साहब लोगों की कहावत सच हो चलीए, रब जदों मारदा है वह बंदे दे लत नहीं मारदा, बंदे की मत मारदा है, नरेंद्र मोदी की मत मर चुकी है। और अज भी मैं परमात्मा अगे अरदास करदा कि जिहड़ी कल की मीटिंग आ जां अज दी अमित शाह की मीटिंग आ, परमात्मा इन्नी कु अकल इन्हां नूं दे, इन्नी कु समत बख्श कि ये किसानां दीआं जिहड़ीआं मंगां ने, जिहड़े बिल ने, उन्हां नूं रद्द करन, तां कि उह साडीआं मावां, साडीआं भैणां, साडे बच्चे, साडे बजुर्ग जिहड़े ने जिन्हां दीआं इत्थे बह के, जिन्हां चों 6 तों 7 किसान जिहड़े शहीदी पा चुके ने, तां कि इन्हां नूं माड़ी मोटी इन्हां दा अकल दा पर्दा खुले और ये बिल नूं जिहड़ा है वापस लैण, तां कि असीं अपने खेतां च जाके अपना हल चला सकीए। जानना चाहांगा, लगातार जदों कोई भी मूवमेंट उठती है तो उन्हों जे उस किहड़े धर्म के लोगों के ज्यादा नज़र आते, किहड़े खिते के लोग ज्यादा नज़र आ जाते, उहदे नाल संबंध करके उहदा नैगेटिव पक्ष दिखाने की कोशिश की जाती है। जिदा NRCC दे उपर गल चली, भावें वह बहुत कौमां वास्ते नुकसानदेह हो सकती सी, सिखां वास्ते भी हो सकता सी कल नूं कोई नुकसान होवे, पर जे मुसलमानां ने प्रोटेस्ट किया तो उन्होंने शाहीन बाग टैररिस्ट पाकिस्तानी बड़ा कुछ दस दिता, जदों पंजाब ने इस प्रोटेस्ट नूं लीड किया गया आतंकवादी दस दिता, जिथे यह गल्लां ते होईआं ही होईआं। बॉलीवुड का एक बहुत वड्डा तबका जिन्हां दे करोड़ां दे विच फॉलोवर्स ने, जदों भी कोई सरकार दे खिलाफ कोई प्रोटेस्ट हुंदा है, वह जिथे उन्हां दा फर्ज बनदा सी कलाकारां दा फिल्मां राहीं समाज नूं सेध देंदा, वह सगों जिहड़ा हैगा फिल्मां दे विच तां प्रदर्शन की गल करदे आ, पर जदों प्रदर्शन जदों एक्चुअल चल रहे हुंदे आ उस दे विच ओह नैगेटिव रोल दे विच लोकां वास्ते आ जांदे, लोकां दी आवाज़ नूं दबाण दी थां ते उहनां ते दूषणबाजी करना शुरू हो जांदे आ। कंगना रनौत है, पायल रोहतगी है, बड़े लोग ने, की कहना चाहोगे इन्हां लोकां दा? ते मैं आपदे मूँह तो नाम ही नहीं लैणा चाहुंदा, क्योंकि एक इस्त्री नां दे उत्ते, क्योंकि गुरु साहब ने जिहड़ा सब तो उच्चा ते सच्चा दर्जा जिहड़ा उह इस्त्री नूं दित्ता, चाहे वह माँ के रूप में होवे, चाहे धी के रूप में होवे, चाहे भैण के रूप होवे, चाहे पत्नी के रूप में होवे, पर इन्होंने इस्त्री नाम नूं जिहड़ा कि एक लीक ला के ला रख दिती, क्योंकि ये जिहड़े ने यह भी एक किसान दे बच्चे ने। और मैं गल कहना कि जो ये सियासत कर रहे ने, जो नरेंद्र मोदी दे कहे ते, क्योंकि ये सारे ईडी तो डरते ने, इन्होंने इन्नी 2 नंबर की जायदाद बनाई आ, इन्ना कुछ बनाया, जदों माड़ा जिहा इत्थों तुणका मारदा है तो उदों ही मोदी के हक च बयान देंदे आ, ते किसानां दे खिलाफ बोलदे आ, और इहो जिहे लोकां नाल परमात्मा नजिठदा है। अज
दिल्ली दे विच जिहड़ा है कि वह सारे तालमेल करके वारी वारी जिहड़ा है कि इत्थे आण के आपदी ड्यूटी देण और आपां तां कि इन्हां दा समर्थन जिहड़ा कि किसानां जिहड़ा कि करिए तकड़े होके।